Hello everybody, welcome back to my channel. I'm Sia. Thank you so much for watching my videos. So in today's video, we're going to start with a new chapter of our English book First Flight, that is Black Aeroplane. And this chapter is written by Frederick Forsyth. So I'm going to tell you the summary of this chapter. Fine. So let's get started. So this story, The Black Aeroplane, is about a pilot who feels happy and contented to fly over a city at the night time. He's flying from Paris to London. While taking his flight, he dreams about the long holiday with his family. So अब इस चैप्टर ब्लैक एरोप्लेन में क्या है कि एक पायलट है जो कहाँ पे रह रहा है, पेरिस में. अब इस पायलट को कुछ दिनों की छुट्टी मिली है, सो ही डिसाइड्स टू फ्लाई फ्रॉम पेरिस टू लंडन. इस लंदन में इसकी फैमिली रहती है. फाइन. सो ही डिसाइडेड टू फ्लाई फ्रॉम पेरिस टू लंदन एट द नाइट टाइम. सो अब ये बहुत ज़्यादा खुश है क्योंकि ये फैमिली के पास जा रहा है. ही ऑल्सो फैंटिसाइजेस मीन्स ड्रीम्स अबाउट द स्क्रम्शियस ब्रेकफास्ट ही वुड हैव अपॉन लैंडिंग. अभी अपनी फैमिली के पास जाएगा. स्क्रम्शियस मीन्स डिलिशियस. अभी जब ये अपनी फैमिली के पास जाएगा तो इसको बहुत टेस्टी खाना मिलेगा, तो ये उसके बारे में भी सोच रहा है, अरे वाह मेरे को कितना अच्छा खाना मिलेगा. एज सुन एज ही क्रॉसेस पेरिस, he gets a look of the dark clouds that were a sign of the upcoming storm. अब क्या होता है, जब वो पेरिस से लंदन के लिए निकलता है फ्रॉम हिज प्लेन्स नेम इज डकोटा प्लेन. फाइन. जब ये जा रहा होता है पेरिस से लंदन फ्रॉम हिज डकोटा प्लेन, अब जैसे वो पेरिस क्रॉस करता है तब क्या होता है, उसको बहुत ज़्यादा डार्क क्लाउड्स दिखने लग जाते हैं एकदम से, जो किसके साइन थे, अपकमिंग स्टॉर्म, जो स्टॉर्म आने वाला होता है उसके साइन थे. कौन? ये डार्क क्लाउड्स जो उसको दिखते हैं रास्ते में. द राइट डिसीजन वुड हैव बीन टू टर्न बैक टू पेरिस for the sake of safety, but he, being overshadowed by his dreams and not wanting to delay them, risks the life of his passengers and heads straight into the storm. अब क्या होता है, जो ये अब राइट डिसीजन क्या था, अब जब ये जा रहा होता है पेरिस से लंदन, जब ये पेरिस को क्रॉस करता है तब क्या होता है, इसे डार्क क्लाउड्स दिखते हैं. अब राइट डिसीजन क्या होना चाहिए था कि वे कि जो ये पायलट है फॉर द सेक ऑफ सेफ्टी वापस पेरिस चला जाए. बट अब ये कुछ ज़्यादा ही परिवार के मुंह में आता है और इसको इतना ज़्यादा डिलिशियस फूड के ऐसे सपने आने लग जाते हैं, तो ये क्या करता है, आगे खुद की लाइफ रिस्क करके ये क्या करता है, आगे चलता जाता है. किसमें? जो हमारा स्टॉर्म आने वाला होता है उसमें आगे बढ़ता जाता है. होना क्या चाहिए था, इसको वापस चले जाना चाहिए था, बट ये ऐसा नहीं करता, बल्कि ये क्या करता है, आगे स्टॉर्म में चला जाता है. अब क्या होता है, जब ये स्टॉर्म में जाता है तो जो इसका प्लेन होता है, इट स्टार्ट्स जंपिंग एंड ट्विस्टिंग. ठीक. और इसका जो ये इसका फर्स्ट एक्सपीरियंस होता है, इतना फियरसम एक्सपीरियंस होता है इसका फर्स्ट, इस पायलट का. अब जब ये कोशिश करता है कि मैं कांटेक्ट कर पाऊँ पेरिस कंट्रोल रूम से, तब क्या होता है, इसका बंद हो जाता है जो चलना है, इसका डिवाइस होता है प्लेन में थ्रू विच ही कॉन्टैक्ट्स विद पेरिस कंट्रोल. हमेशा ये क्या होता है, इसका चलना बंद हो जाता है. और जो इसके बाकी सारे डिवाइसेस भी होते हैं जैसे कंपस वगैरह, वो भी चलने बंद हो जाते हैं. फाइन. एवरीथिंग गेट्स डार्क, ही इज़ अनेबल टू सी. अब जब जैसे ही स्टॉर्म के अंदर घुसता है, इसका प्लेन स्टार्ट्स जंपिंग एंड ट्विस्टिंग, सब कुछ डार्क हो जाता है, इसको कुछ भी नहीं दिखाई देता, मतलब ज़ीरो विजिबिलिटी. ऑल हिज डायरेक्शन इंस्ट्रूमेंट्स स्टॉप फंक्शनिंग एज आई टोल्ड यू एंड ही लॉस्ट कंट्रोल ऑफ द प्लेन. और जो इसका फ्यूल टैंक भी होता है वो भी ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका होता है. व्हेन ऑल होप वॉज लॉस्ट, अब ये बिल्कुल डर चुका था कि मेरा फ्यूल भी ख़त्म होने वाला है और वो कॉन्टैक्ट भी नहीं कर पा रहा किसी को, तो ये बहुत ज़्यादा डर चुका था और सारी की सारी होप इसके बचने की ख़त्म हो चुकी थी. फाइन. जब इसकी सारी की सारी होप ख़त्म हो जाती है, ही सॉ अनदर प्लेन हुज पायलट वॉज मोर विलिंग टू रेस्क्यू हिम. अब क्या होता है, जब ये इसकी सारी की सारी होप ख़त्म हो जाती है, इसको लगता है अब ये नहीं बच पाएगा, तब क्या होता है, इसको अपने साथ एक ब्लैक एरोप्लेन फ्लाई करता हुआ दिखता है जिसकी कोई भी लाइट्स नहीं होती. फाइन. अब क्या होता है, जब ये ब्लैक एरोप्लेन को देखता है तो ही गेट्स वेरी शॉक कि अरे इसकी तो कोई लाइट्स ही नहीं है. बट अब क्या होता है, ये जो ब्लैक एरोप्लेन का पायलट होता है सिग्नल्स हिम, मतलब हिज प्लेन, to follow him, and he, like an obedient child, without having any option, follows this black aeroplane. The author was panicking as there was very less amount of fuel left, as I've
already told you, the anonymous pilot मतलब कोई strange pilot होता है, guided them out of the storm and disappeared as soon as they saw light. और जैसे ही ये लोग storm से बाहर आते हैं, जिस black aeroplane को ये follow कर रहा था, ये black aeroplane गायब हो जाता है. अब ये इतना ज़्यादा डिलाइटेड होता है, इतना ज़्यादा डिलाइटेड होता है कि ये सोचता है, मतलब इतना ज़्यादा बच चुका होता है, इसको लगता था कि अब ये नहीं बच पाएगा, बट ये इतना ज़्यादा खुश होता है कि ये बच गया, अपनी फैमिली के पास जा पाएगा, और जो इसने इमेजिन किए होते हैं अपने खाने की सपने वो भी सच हो पाएंगे. अब ये इतना ज़्यादा डिलाइटेड होता है, इतना ज़्यादा ग्रेटफुल होता है इस ब्लैक एरोप्लेन के पायलट के लिए, तो ही डिसाइड्स टू गो टू द कंट्रोल रूम एंड आस्क द लेडी द रिसेप्शनिस्ट जो वहाँ पे खड़ी होती है, अबाउट द ब्लैक एरोप्लेन्स पायलट टू थैंक हिम ऑब्वियसली. सो अब क्या होता है, जैसे ही लेडी के पास जाता है, लेडी इसको शॉकिंगली सरप्राइजिंगली देखने लग जाती है. क्योंकि जो रडार था उसके अंदर क्या होता है कि कोई ब्लैक एरोप्लेन होता ही नहीं है. अपॉन लैंडिंग, व्हेन ही आस्क्ड द लेडी इन द कंट्रोल रूम अबाउट द अदर पायलट, ही इज लेफ्ट इन शॉक व्हेन शी सेज दैट हिज वॉज द ओनली प्लेन इन द स्काई. क्योंकि रडार सिर्फ उसी का ही प्लेन शो करता है उस नाइट, उस स्टॉर्म में इसी का प्लेन सिर्फ और सिर्फ होता है. तो अब क्या होता है, अब एक क्वेश्चन आता है कि जो ये ब्लैक एरोप्लेन था, क्या ये ब्लैक एरोप्लेन सच में था, और ड्यू टू फियर द फियर दिस पायलट वाज हेलुसिनेटिंग. सो व्हाट आर यू गोना राइट इज कि जो ये प्लेन का पायलट था, डैट इज जो ये हम जिस पायलट के बारे में बात कर रहे हैं, ड्यू टू हिज फियर ही स्टार्टेड हेलुसिनेटिंग एंड ही हिमसेल्फ वॉज अ वेरी गुड पायलट. सो इन रियल सेंस, सिंस ही वॉज अ वेरी गुड पायलट, इन रियल सेंस ही ओनली हेल्प्ड हिम fine or his conscience helped him to get out from that storm safely. So that's all for this chapter, and if you haven't understood anything, then please comment down below, or you have any questions regarding this chapter, then please comment down below. I'll try to resolve each and every query of yours. And if you liked this video, which I know you did, then please give it a big fat thumbs up, and guys, please subscribe to my channel, it's free. And until my next video, please stay tuned. For now, bye.